दोस्तों, आज इन नंगे पुंगों में चैलेंज लगता है। जो भी फिनिश लाइन के पास सबसे पहले पहुंचेगा उसे एक कार इनाम में दी जाएगी। आपको क्या लगता है कौन सबसे पहले पहुंचेगा? बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। अगर तुम्हें कोई भी परेशानी है तो मैं उसे हल कर दूंगी, लेकिन तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इस वीडियो को अपने 3 दोस्तों के पास शेयर करना होगा। दोस्तों, सबसे पहले यही पहुंचा। इसकी कार तो पीछे वाला लेकर गया।